जय जगन्नाथ जय शंभु सांग मैंने आशा करते भले थे मत हल्का फुल्का टिके टिके मन पकाउे विजयनगर में शोली उठी आसिली आनंदपुर टे गरमा गरम चाह बजे माइंडटा फ्रेश करदेली से पेरपेरा कर स्टेरिंग काटिदेली चाह पी गली कम महीना टाइम अभाव मत तो से चाह पी गली आसिक पहुँची गली मु आनकापल्ली बाईपास सर्विस रोड रे सेठू मु गाड़ीटा काटिदेली भाई सीमांचल आड़े आसिक पहुँची गली सीमांचल पार्किंग रे गाड़ीटा लगे फोन मारली से फोन रे कथा सारा पर भाई मत डाकिले तो यहाँ हूँ सीमांचल छक जोटा कि मंदिर को जावाई बस रे ऊपर जाती घाटी होगी सेठू अनलोडिंग पॉइंट रे गाड़ीटा लगे धंदार सरम नक माल गणी गणी देदेली सेठू बाहर मुझे राजमंदिर जावाई कहीं अधा माल था राजमंदिर मत जावाक पड़ो जिंदे आज ही खाली करा पड़ो संडे दिन खाली हेनी से बाहर भाई नॉनस्टॉप आसी आनकापल्ली पेट्रोल पंप बाहर पहुँची पानी भरिया गली ठंडा ठंडा चिल्ड पानी भरिक पलि आसिली पानी भर देगी गोटे पेडिएटर किनली सकाल किसी खाई नी किन लगुला पेडिएटर गोटे पी भाई से चलली कहीं गाड़ी रखा मोर टोटाली समय ना कहीं आहरी खाइबी गाधेबी मत आहरी आगू जावाक पड़े गोटे से 150 किलोमीटर गलापर मत गोटे पार्किंग पड़े से पार्किंग रही तो टूनी राजनगर सब पास कर देगी भाई आसिक पहुँच जाइली से पार्किंग रे गाड़ीटा पार्किंग करदेगी भाई धंदार सरम नक रातिर तपिल पत्र मजामुजी कर सिंधुक भितर पूरा राइड करदेली तापर मुझे आसी जाइली गाधोवाई गाधपाध हो पूरा फ्रेश हो गली फ्रेश होगी आसिक गाड़ी में धूप दे भगवान मुंडिया मारदेली मुंडिया मार सारा खाया टाइम हो जाता 2:20 हो जाता भोक हो जाता मैं सकाल किसी खाई नी पलि आसली होटेल को खायापी सादा मिल्स गोटे मगेदेली सादा मिल्स मगे पेट पूरा राइड करदेली पेट पूरा खाई आसला आड़ वेस्ट बेंगल गोटे स्टाइलिश बस देखिली बसटा बढ़िया सुंदर होती कि गाड़ी में एसी लगे भावुँ से लोक मैंने केमी बसुए एत गरम रे हो जी जिन बसु धंदार सरम न करी मुझे पेरपेरा कर स्टेरिंग काटिदेली हल्के फुल्के खाल डेप रास्ता रे पूरा घिरकिची घाई कर बाहर भाई एनएच नेशनल हाईवे को बाहर आउ लेट न करी राजमंदिर पूरा एंट्री कला होगा 3:30 कहीं 3:30 बेलू एंट्री करदेली ये संध्या भितर गाड़ी मत पहुँचे देले से खाली करिए से पलि आसली स्टेशन रोड को स्टेशन को गाड़ीटा पेरपेरा कर स्टेरिंग राइड काटिदेली राइड काट सारापर टिके आगू गला स्टेशन पड़ा स्टेशन रे टिके हल्का फुल्का जाम मिला मत जामटा पास कर देगी अनलोडिंग पॉइंट गाड़ीटा काटिदेली भाई आडी गाड़ीटा लगे से बसिली जाइए से कहले खाली करिए संध्या बेलू खाली करिए संध्या राति होगला किंतु खाली कलेनी पीवा पानी आसला म्यूनिसिपालिटी पानी तो पीवा पानी भरदेली बाहर कहीं पैसा देगी धंदार सरम ना किणा पड़ो मत से पानी मगी आनी रखीदेली किंतु सी कलेनी खाली तो मो पाखे खाया नाला कि नाला से बोली मुझे बाहर गली एनएच आसी गोटे पेट्रोल पंप राति रही बोलिकी आसिक पहुँच जाइली पेट्रोल पंप खाया टाइम हो जाता होटेल को आसिक मगेदेली भाई फ्राइड राइस मो लाइफ में फास्ट टाइम एत टाँग देखिए खाऊँ भेज फ्राइड राइस 180 टाँग तो भावुँ जब आमिष कौन खाइल केत टाँग होती किंतु टेस्ट भी किसी बाग नाला जहाँ हूँ खाईदे पेट शांति कर पलि आसली गाड़ी ये शोबी मु मिसवा गोटे नेक्स्ट वीडियो रे जय जगन्नाथ जय शंभु।